एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप आप सभी बढ़िया होंगे। आज मैं बताने वाला हूँ यामाहा R15M के डिसएडवांटेज। अभी मैं थोड़ा आगे जाऊँगा उस साइड, पीछे की साइड आगे जाके बताऊँगा इसमें क्या क्या डिसएडवांटेज है। जो सभी गाड़ियाँ बहुत बड़ी मिस्टेक कर रही है, पीछे वाली टेल पैनल, तो मैं आगे जाके बताता हूँ अभी इसमें क्या मिस्टेक आ रही है टेल पैनल के साथ में। तो आज का ब्लॉग होता है काफ़ी बढ़िया लोकेशन के साथ। यहाँ से स्टार्ट करते हैं, अभी हम जाएंगे आगे की साइड, बताऊंगा डिसएडवांटेज क्या है इस बाइक में, क्या सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या कर रहा है ये पीछे वाला टेल पैनल। तो अभी मैं यहाँ से निकल चुका हूँ, आगे की साइड आके बात करते हैं कि क्या प्रॉब्लम कर रही है बाइक। और जो ये R15V4M ये सब बाइक में क्या डिसएडवांटेज आ रहा है ये पीछे वाला पैनल में। मैं थोड़ा आगे की साइड जाके बात करूँगा क्योंकि यहाँ पे रोड है, थोड़ी खाली जगह देख के वहाँ जाके बात करूँगा। और आपको ये लोकेशन देखो कैसी लोकेशन है। और ये भी यहाँ पे पानी वगैरह काफ़ी हो गया बारिश के अंदर। और मैं थोड़ा आगे जाके बात करता हूँ। तो हाँ फ्रेंड, मैं आ गया हूँ कुछ ऐसी लोकेशन पे। तो मैंने लगा लिया साइड के अंदर, लगा लिया अपनी गाड़ी को। तो मैं बता रहा था गाड़ी की कुछ डिसएडवांटेज, तो मैं आपको भी बताता हूँ। गाड़ी में वैसे कोई कमी नहीं है, पावर में, स्पीड में वगैरह कोई कमी नहीं है, पर गाड़ी की जो ये बॉडी है इसमें बहुत डिसएडवांटेज आ रहा है। अभी मैं बताता हूँ इसका क्या डिसएडवांटेज है अब गाड़ी के अंदर। तो पहले मैं बताना चाहता हूँ जो ये इसकी क्वालिटी है ये बिल्कुल बेकार क्वालिटी दे दी इस बार यामाहा ने। V4 लो, M लो, कुछ भी देखो। ये मेरी गाड़ी का ये टूट चुका है, ये पूरा पैनल, बैक पैनल टूट गया। ये क्यों टूटता है? क्योंकि जो बंदा पीछे वाली सीट पे बैठेगा तो ये इतना चौड़ा है कि है ना, यह यहाँ पे होता है इतना चौड़ा है कि जो बैठेगा उसकी थाई की लोड से ये पूरा टूट जाता है। जब भी कोई बंदा पीछे बैठेगा उतरेगा तो ये टूट जाएगा, क्योंकि ये बिल्कुल पतला आप देख। तो देखो ये कैसे हिल रहा, पूरा टूट चुका है यहाँ से। और 2-3 दिन से ये टूट चुका था, तो मैं दिखाना चाहता था, आपके साथ शेयर कर रहा था कि देखो ये बैक पैनल में कितना हो रहा है। वो ये देखो गाड़ी की बॉडी मतलब इतनी लो क्वालिटी की दे दी, देख सकते हो आप कितना मतलब बिल्कुल लो क्वालिटी की बॉडी है गाड़ी की। आगे गाड़ी लुक वाइज बहुत बढ़िया गाड़ी दी है यामाहा ने, अच्छी गाड़ी निकाली है वैसे। पर थोड़ा बॉडी पे ध्यान देते तो काफ़ी बेटर होता और भी ज़्यादा, क्योंकि गाड़ी में कोई कमी नहीं है वैसे। तो पीछे वाला पैनल टूट गया, मेरे तो माइंड से पता नहीं क्या दिमाग से काम नहीं कर रहा कि इस पैनल के 1800 रुपये देने चाहिए कि इस पैनल के। आप देख सकते हो ये पैनल किस हिसाब से टूट रखा है, पूरा टूट गया। बाकी गाड़ी में पीछे का पैनल पीछे की साइड से ज़्यादा चौड़ी दे दी गाड़ी को, इसलिए लोड पड़ता है और ये टूट जाता है। क्योंकि गाड़ी देखो ये कितनी चौड़ी है गाड़ी। V3 इससे पतले आती थी, बाकी ये पैनल वगैरह बहुत चौड़े दे दिए इसमें, तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई इसमें पैनल के अंदर। एक साइड का पैनल बार बार तो हम डला नहीं सकते, 1800 रुपये का पैनल है। तो फिर अभी मैं घर जाऊंगा, घर जाके देखते क्या जुगाड़ करते हैं अपन इसका। और देख लो ये पैनल की हालत कैसे हो गई, पूरा पैनल टूट गया ये पीछे का। अभी देखते हैं, घर जाएंगे और देखते हैं, क्योंकि मैंने इसमें सब लगा के देख लिया, वेल्डिंग कर ली, सब कुछ चिपका के देख लिया अभी। तो अभी हम यहाँ से घर निकलेंगे, घर जाने के बाद देखते हैं इसके अंदर क्या होता है। ये बॉडी साइड से बॉडी देखो कितनी वो हो रही है, बिल्कुल लूज बॉडी है, क्योंकि क्वालिटी नहीं दी इस बार बिल्कुल यामाहा वालों ने। हर चीज़ वाइब्रेट हो रही, मतलब हर चीज़ पूरी हल्की फुल्की। ये पैनल तो बिल्कुल ही निकल गया है, देखो कैसे हालत हो गई। नीचे से मैंने चिपकाया भी था फिर भी ये खुल गया यहाँ से नीचे से। बाकी बैक से बहुत बढ़िया लुक है इस बाइक का। तो अभी देखते हैं घर जाके इस पैनल वगैरह को, देखते हैं क्या निकलता है इसका। अभी घर जाएंगे, फिर वहाँ से देखते क्या सीन होता है। अभी चलते भी यहाँ से अपन। तो अभी मैं इसकी सीट वगैरह यहाँ से खोलूँगा, फिर सीट खोलने के बाद पैनल खोलेंगे अपन। तो ये मैंने इसकी सीट खोल दी पीछे वाली। तो ये यहाँ पे पैनल खोलेंगे अपन। ये फर्स्ट एड किट दे रखी है। तो
अभी देखते ही तो अभी मैं खोलने वाला हूँ इस साइड पैनल को। इसको खोलने के बाद इसके नीचे एक और बोल्ट है, इसको उतारेंगे तो अपना पीछे वाला बैक पैनल निकल जाएगा, जो सबसे ज़्यादा लेफ्ट साइड का टूटता है। तो इसको अपन खोल देंगे अपन यहाँ से, एलएनकी की हेल्प से खोलेंगे अभी इसको। तो देखो खोलने के बाद कुछ ऐसा लुक आ रहा है बाइक का पीछे से। तो अभी अपन अपने पैनल को ठीक करते हैं। देखो ये कैसी हालत होगी इस दोनों को। तो अभी मैंने वेल्डिंग फेविक्विक हर चीज मशीन है। अभी मैं सोच रहा हूँ इसके यहाँ पे छेद करूँ, पीछे साइड छेद करके इसको मैं तो भैया इसको बांधने वाला हूँ टाइट। अभी देखते क्या, क्योंकि नया लेने का मतलब नहीं, नया लगाओगे फिर टूट जाएगा, नया लगाओगे फिर टूट जाएगा। तो ये थोड़ा यहाँ से गीला वीला हो रहा है, इसको साफ़ करके फिर इसको मैं छेद करके दिखाता हूँ क्या सीन रहता है। तो देख सकते हो फ्रेंड, मैंने पीछे यहाँ पे 2 छेद कर दिए। तो मैंने इसमें वायर वगैरह डाल दिया। अभी मैं इसको वायर से अच्छे से पैक करूँगा। अभी और 1-2 जगह और कर देता है इनमें छेद अभी। तो आगे भी करना है तो आगे भी कर दूँगा। अभी यहाँ पे छेद निशान बना दिया पहले मैंने। तो फ्रेंड देख सकते हो मैंने इसको भी कर दिया है जुगाड़ पूरा, क्योंकि मैंने चिपका के भी देख लिया, प्लास्टिक वेल्डिंग सब करा के देख लिया, नहीं हुआ ये सक्सेस। तो पीछे करे 2 छेद, यहाँ करे 2 छेद, यहाँ पे करे और 2 छेद इधर करके 2 छेद इधर करके तार लगा दिया मैंने अच्छे से। तो मैंने इसी अभी आर को टाइट कर दिया मैंने अच्छे से। और अगर आपकी गाड़ी में अगर और भी ज़्यादा ये लूज हो तो 2 छेद यहाँ भी करके लगा सकते हो, जिससे कि ये हिलेगा नहीं। तो अभी देख सकते हो अब ये बिल्कुल नहीं हिल रहा, काफ़ी टाइट हो गया है इससे। तो लास्ट फाइनल यही जुगाड़ है। अभी मैं इसको बाइक में लगा के और आपको बताने वाला हूँ कि ये अब कैसा लग रहा है और ये टाइट वगैरह हो चुका है कि नहीं हो चुका, क्योंकि इसके अलावा मेरे को कोई ऑप्शन नहीं लग रहा। और यामाहा से हम बहुत गुस्से में हैं, क्योंकि इसकी क्वालिटी ये बेटर देता तो आज ये दिन नहीं देखने पड़ते यामाहा वालों को। अब ये वीडियो इतना शेयर करना कि यामाहा के यहाँ तक पहुँच जाए, शोरूम तक, ओनर तक, क्योंकि ये क्या क्वालिटी दी है भाई। गाड़ी की प्राइस 2,30,000 रख दी तुमने और ये क्वालिटी दी आपने। तो देखो ये एक पैनल 1800 रुपये का, तो लग रहा है आपको 1800 रुपये का? एक बार बताओ, वीडियो अच्छी लगी आप देना चाहोगे क्या इसके 1800 सपोर्ट करो, ये देख लो नए नए कंटेंट लाता रहूँगा मैं। तो फ्रेंड देख सकते हो मैंने कर दिया जुगाड़, वो भी 3 जगह से कर दिया अच्छे से जुगाड़। तो अभी ये देखो पीछे से अपन ने इनको फोल्ड कर दिया है, जिससे कि ये थोड़ा टिकन है, सीट वीट खराब नहीं हो। तो अभी मैं बाइक पे लगा के दिखाता हूँ इसको कैसे क्या लगता है ये। तो जैसा कि अभी मैंने दिखा दिया आपको, यहाँ पे ये कर दिया अच्छे से जुगाड़। और अभी मैं इसको फिट करने वाला हूँ यहाँ पे। तो अभी मैं आपको लगा के दिखाता हूँ ये कैसे क्या लग रहा है यहाँ पे। तो सीट वगैरह सब लग गई और ये देखो अपन ने जुगाड़ करके लगा दिया है।
तो काफ़ी बढ़िया लग रहा है। अभी ये लग नहीं रहा कि ये टूटा हुआ है।